तो हमारे पास बास की बैट है, उसकी अनबॉक्सिंग करने वाले। तो हमारी कॉलेज की बैट है, तो बास की अचीवर बैट है, बी ग्रेड बैट है, कॉलेज की हमारी। तो देख सकते हो वैसी अचीवर बैट है, 1 2 3 4 ग्रेड्स की बैट है। तो अच्छा बैलेंस है। तो थैंक यू, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।